بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج ہمارا 17th لیکچر ہے اور کنٹینیوشن ہے پچھلے لیکچر کی. آپ کو یاد ہوگا ہم نے ذہانت پر بات کی تھی, انٹیلیجنس, واٹ از انٹیلیجنس, اور ہم نے اس کی تھوڑی سی ٹائپس کو سمجھا تھا اور ہم نے اس کی تھوڑی سی تھیریز پہ بات کی تھی اور ہاؤ ٹو میئر دا انٹیلیجنس. اور ایک اسپیکٹ جس پر میں رک گئی تھی اور میں نے کہا تھا کہ یہ نیکسٹ لیکچر ہوگا ہمارا, وہ تھا ایموشنل انٹیلیجنس, کہ ایموشنل انٹیلیجنس کیا ہوتی ہے. اور اس کو ہم نے کہا تھا کہ ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے کیونکہ اب آئی کیو کا کانسیپٹ پیچھے رہ گیا ہے اور ای کیو کا کانسیپٹ آگے آ گیا ہے, کیونکہ یہ کہا گیا ہے کہ جن میں ایموشنل انٹیلیجنس زیادہ ہوتی ہے ان میں سکسیس ریٹ لائف میں زیادہ ہوتا ہے. اور انٹیلیجنس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ آئی کیو سے ریلیٹڈ اس کی لائف میں سکسیس ہونا ضروری نہیں ہے, اور ایموشنل انٹیلیجنس میں جبکہ یہ ریلیشن ہمیں زیادہ نظر آتا ہے. دیٹس دا ریزن کہ ایموشنل انٹیلیجنس پہ آج کل توجہ دی جا رہی ہے اور بہت سارے سائنٹسٹ اور سائیکالوجسٹ اور ریسرچرز اس پہ کام کر رہے ہیں. اور ایموشنل انٹیلیجنس کی جو سب سے اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ اینی ٹائم آپ اپنی ایموشنل انٹیلیجنس کو بڑھا سکتے ہیں اور یو کین لرن. اور جبکہ آپ کو یاد ہوگا انٹیلیجنس میں ہم نے جنرل انٹیلیجنس کی ایک بات کی تھی اور اس میں ہم نے کہا تھا کہ دیٹ از ان بورن, دیٹ از ان ایٹ, آپ اس کو بڑھا نہیں سکتے اور وہ آپ کے اندر موجود ہے, وہ آپ کی جینس میں آئی ہے, تو اس کو اس کے اوپر ہم کام نہیں کر سکتے. ہم ہاں ایبلٹیز کو امپروو کر سکتے ہیں, ایکسپیرینسز کو اپنے بڑھا سکتے ہیں, اور جس کی وجہ سے ہماری نالج بڑھتی ہے تو ہماری انٹیلیجنس کی جو کہ ڈفرینٹ اسپیکٹس ہیں وہ بھی بڑھ جاتے ہیں. لیکن ایموشنل انٹیلیجنس پہ کی لرننگ ہو سکتی ہے, کام ہو سکتا ہے اور اس کو بڑھایا جا سکتا ہے, اور اٹ مینس کہ اپنے سکسیسفل ہونے کے چانسز بڑھائے جا سکتے ہیں. واٹ از ایموشنل انٹیلیجنس؟ اٹ ریفرز ٹو دی ایبلٹی ٹو پرسیو, کنٹرول اینڈ ایویلیویٹ دا ایموشنز. سم ریسرچرز سجیسٹ دیٹ ایموشنل انٹیلیجنس کین بی لرنڈ اینڈ اسٹرینتھنڈ, while others claim it is an inborn characteristic. Emotional intelligence is something in each of us that is a bit intangible. It affects how we manage behavior, navigate the social complexities and make personal decisions that achieve positive results. اتنی ساری چیزوں کو ملا کے جس چیز کا نام ایک میں دیا گیا وہ ہے ایموشنل انٹیلیجنس. کس طرح ہم اپنے بیہیویئر کو مینیج کرتے ہیں, بیہیو نہیں کرتے مینیج کرتے ہیں, اور سوشل کمپلیکسٹی کو ڈیل کرتے ہیں اور پرسنل ڈیسیجنز لیتے ہیں, دیٹ ایکچولی اگر پازیٹیو ریزلٹس لے کر آتا ہے, اچھا نتیجہ ہمارے سامنے آتا ہے, تو وہ ہماری ایموشنل انٹیلیجنس کی نشانی ہے. نیکسٹ ہے کہ وائی ایموشنل, یہ جو ہم اتنا زور دے رہے ہیں کہ ایموشنل انٹیلیجنس ہونی چاہیے تو کیوں ہونی چاہیے, یہ کیا زمانہ دے رہی ہے ہمیں, کیا ہم سیکھ رہے ہیں اس سے, اور کیوں اس کو بڑھانا ضروری ہے اور یہ ہونا امپورٹنٹ ہے. اٹ از دا ڈسٹنگوشنگ فیکٹر دیٹ ڈٹرمنس اف وی میک لیمونیڈ وین لائف ہینڈز اس لیمنز اور اسپینڈ اور لائف اسٹک ان بٹرنس. دیکھیں کہ کتنے مزے کی بات اس میں ہوئی ہوئی ہے کہ وہ فیکٹر کہ ہم جب ہم ہمارے لیے چیزیں بٹر ہو رہی ہیں تو ہم اس کا چاہیں تو ہم اس کو ہم اپنی تھاٹ سے, پازیٹیو تھاٹ سے ہم چاہیں تو اس کو اپنے لیے سویٹنڈ کر لیں, خوبصورت میٹھا بنا لیں, بجائے اس کے کہ وہ ہمیں کڑوا لگے ہمیں وہ میٹھا لگے, اور وہ ہم اس سے اسی چیز سے جو اویلیبل ریسورس ہے ہماری اس کو ہم یوز کرتے ہوئے اور اس کو اپنی بہت ساری تھاٹس کو ہم یوز کرتے ہوئے اس کی بٹرنیس کو کم کر دیں. اور اس کے جو مینٹل ایبلٹی ماڈل آف ایموشنل انٹیلیجنس ہے جس میں کہ فور فیکٹرز ہیں گیون بائی ٹو پیپل, مائر اینڈ سلووی, اینڈ دے آر دا لیڈنگ ریسرچرز ان ایموشنل انٹیلیجنس. دے پروپوزڈ اے ماڈل دیٹ آئیڈینٹیفائڈ فور ڈفرنٹ فیکٹرز آف ایموشنل انٹیلیجنس. ون از پرسیونگ دا ایموشن, پرسیو کرنا ایموشن کو, اینڈ دس از دا فرسٹ اسٹیپ ان انڈرسٹینڈنگ دا ایموشنس ٹو دی ایکوریٹلی ان آرڈر ٹو پرسیو دیم ایکوریٹلی. ان مینی کیسز دس مائٹ انوالو انڈرسٹینڈنگ نان وربل سگنلز سچ ایز باڈی لینگویج اینڈ فیشل ایکسپریشنز. ریزننگ ود ایموشنس,
द नेक्स्ट स्टेप इन्वॉल्व यूजिंग इमोशंस टू प्रमोट थिंकिंग एंड कॉग्निटिव एक्टिविटी. इमोशंस हेल्प prioritize what we pay attention and react to. We respond emotionally to things that garner our attention. देखें हमने ये reasoning का word पहले भी पढ़ा था ना intelligence में, हमने perceiving का word बहुत पहले से पढ़ रहे हैं, perception को हमने समझा, emotions को perceive करना, फिर reason करना उन emotions के साथ. हम prioritize करें कि पहले number पे क्या है important, next क्या है, और हमने किस चीज़ को attend किया, attention किस चीज़ को दी, हमने focus किस चीज़ को दिया, और फिर उसको understand करना. Understanding the emotion, the emotions that we perceive can carry a wide variety of meanings. है ना, लास्ट टाइम बड़े अच्छे तरीके से इंटेलिजेंस में मेरा ख्याल से आप लोग ये बात समझ गए थे कि चीजों को किस तरह से अंडरस्टैंडिंग का लेवल होता है. आपके साथ जो शख्स बैठा हुआ है वो एक डिफरेंट वे में उसको समझ रहा है और आप इसको डिफरेंट वे में समझ रहे हैं, और हमने वाइड वैरायटी है हमारे पास उसकी मीनिंग देने की. हम जो भी मीनिंग दे रहे हैं उसको, वो दैट कैन बी एनीथिंग. इफ समवन इज एक्सप्रेसिंग एंग्री इमोशंस द ऑब्जर्वर मस्ट इंटरप्रेट द कॉज ऑफ देयर एंगर एंड व्हाट इट माइट मीन. फॉर एग्जाम्पल, अब आपका एक बॉस है हु इज एक्टिंग एंग्री. इट माइट मीन दैट ही इज डिससेटिस्फाइड विद योर वर्क, वो आपके काम से खुशी नहीं है, और इट कुड बी बिकॉज ही गॉट अ स्पीडिंग टिकट ऑन हिज वे टू वर्क दैट मॉर्निंग, और दैट ही इज बीन फाइटिंग विद हिज वाइफ. बड़ा कॉमन सा वो है, लेकिन ये हो सकता है ना कि आप काम पर जाते हैं या आपको टीचर पढ़ाने आता है तो आप कहते हैं आज बहुत गंदा लेक्चर था, आज घर से लड़के आया था. तो ये भी आप कह सकते हो, और ये भी आप कह सकते हो कि उसकी तबीयत खराब होगी इसलिए आज उसने खराब पढ़ाया, और आप ये भी उसको कह सकते हो कि उसकी नॉलेज नहीं थी इस सब्जेक्ट पे इसलिए आज उसने अच्छा नहीं पढ़ाया, और अगर वो कुछ किसी दिन अच्छा पढ़ा देगा तो आप कह सकते हो कि आप इसको इस तरह अंडरस्टैंड कर सकते हो कि जी आज उसने बड़ा अच्छा नाश्ता किया होगा तभी बड़ा अच्छा बोला है. ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है कि उसको नॉलेज हो उस सब्जेक्ट पे, और ये भी हो सकता है कि वो जो है आप ये परसीव करो कि आज मौसम बहुत अच्छा था इस वजह से टीचर का मूड भी बहुत अच्छा था और उसने बहुत अच्छा पढ़ाया. तो ये परसेप्शन के आप 100 मीनिंग्स आप परसीव कर सकते हो, और योर अंडरस्टैंडिंग, योर लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग एंड यू आर गिविंग दैट अंडरस्टैंडिंग टू दैट पर्टिकुलर इवेंट जो कि आप इमोशंस को समझ रहे हो. मैनेजिंग द इमोशंस, नाउ हाउ यू मैनेज इट, दिस इज द फोर्थ मेजर फैक्टर. द एबिलिटी टू मैनेज द इमोशंस इफेक्टिवली इज अ की पार्ट ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंस. रेगुलेटिंग द इमोशंस, रिस्पॉन्डिंग अप्रोप्रिएटली and responding to the emotions of others are all important aspects of emotional management. According to Selloway and Meyer, the four branches of their model are arranged from more basic psychological processes to higher, more psychologically integrated processes. For example, the lowest level branch concerns the relatively simple abilities of perceiving and expressing emotion. In contrast, the highest level branch concerns the conscious reflective regulation of emotion. Aur understanding se leke managing tak jo hai wo perceiving aur expressing of emotions ka zikr hai, aur isme mental ability model ye jo hai aapka explain ho raha hai. Isi tarah bar on model of emotional intelligence ek aur model hai. According to the Barron model, emotional social intelligence is a cross section of interrelated emotional and social competencies, skills and facilitators that determine how well we understand and express ourselves, understand others and relate with them, and cope with daily demands, challenges and pressures. Barron model ये कहता है कि इंट्रापर्सनल और इंटरपर्सनल जो वो है आपकी एबिलिटीज, दोज आर इंपॉर्टेंट फॉर इमोशनल इंटेलिजेंस. और ये कोई नए कॉन्सेप्ट नहीं है आपके पास, इंट्रापर्सनल क्या था और इंटरपर्सनल क्या था ये हमने इंटेलिजेंस में पढ़ा है, मगर हम एक दफ़ा इसको दोबारा पढ़ते हैं. इंट्रापर्सनल रिलेट्स टू क्या था, सेल्फ अवेयरनेस, अपने से, अपने से हाउ अवेयर यू आर, एंड सेल्फ एक्सप्रेशन, यू गवर्निंग अवर एबिलिटी टू बी अवेयर ऑफ अवर इमोशंस एंड अवर सेल्फ इन जनरल, टू अंडरस्टैंड अवर स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस एंड टू एक्सप्रेस अवर फीलिंग्स एंड आर अवर सेल्फ नॉन डिस्ट्रक्टिवली. इट कंसिस्ट ऑफ सब फैक्टर्स इंक्लूडिंग, क्या बोला था हमने, सेल्फ रिगार्ड, इमोशनल सेल्फ अवेयरनेस, असर्टिवनेस, इंडिपेंडेंस एंड सेल्फ एक्चुअलाइजेशन. इसमें क्या चीजें नई हैं आपके लिए और क्या चीजें पुरानी हैं, लेट्स सी. सेल्फ रिगार्ड करना, सेल्फ रिस्पेक्ट,
ये हम इसका डिस्कस कर चुके हैं. इमोशनल सेल्फ अवेयरनेस होना, ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं. असर्टिवनेस, असर्टिवनेस क्या चीज़ है? असर्ट करना, अपने राइट के लिए बोलना. और असर्टिवनेस बेसिकली होती है कि आप अपने राइट के लिए बात करें और दूसरों के राइट का ख्याल रखते हुए बात करें, दूसरों के राइट को का भी बोलें और अपने राइट्स पर भी बोलें, मगर एक दूसरे के अपने राइट्स पर बोलें जब, तो दूसरों के राइट्स का भी ख्याल करें. इसको असर्टिवनेस कहते हैं. और इंडिपेंडेंस और सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का कॉन्सेप्ट आपके लिए नया नहीं है. फीलिंग ऑफ कम्प्लीटनेस, और ये सब कुछ आता है आपके इंट्रा पर्सनल रिलेशंस से, जो आपके अपने साथ अवेयरनेस है, जो आप अपनी पर्सनालिटी को, अपने आप को जानते हो. इंटरपर्सनल रिलेशंस, इट रिलेट्स टू अवर एबिलिटी टू बी अवेयर ऑफ अदर्स फीलिंग्स, कंसर्न्स एंड नीड्स, एंड टू बी एबल टू एस्टैब्लिश एंड मेंटेन कोऑपरेटिव, कंस्ट्रक्टिव एंड म्यूचुअली सेटिस्फाइंग रिलेशनशिप्स. इट कंसिस्ट्स ऑफ सब फैक्टर्स इंक्लूडिंग एम्पैथी, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स. इसको हमने बड़ा डिटेल में इंटेलिजेंस में डिस्कस किया था कि हमारे एबिलिटी दूसरों के बारे में जानने की और दूसरों से रिलेट करने की और एक्ट करने की और कोऑपरेट करने की और सेटिस्फाइंग सम रिलेशनशिप और रिलेशनशिप को कायम रखने की जो एबिलिटी है, दैट इज एक्चुअली इंटरपर्सनल रिलेशन. दिस मॉडल हैज फ्यू मोर फैक्टर्स, जिसमें से एक स्ट्रेस मैनेजमेंट है, अडेप्टेबिलिटी, जनरल मूड. स्ट्रेस मैनेजमेंट रिलेट्स टू इमोशनल मैनेजमेंट एंड कंट्रोलिंग अवर एबिलिटी टू डील विद इमोशंस सो दैट दे वर्क फॉर अस एंड नॉट अगेंस्ट अस. इट कंसिस्ट ऑफ सब फैक्टर्स विच इंक्लूड स्ट्रेस टॉलरेंस एंड इम्पल्स कंट्रोल. स्ट्रेस को मैनेज करने के लिए हमने एक पूरा लेक्चर आपको दिया था, जिसमें हमने बताया था कि किस तरह स्ट्रेसर्स क्या होते हैं और स्ट्रेस को मैनेज कैसे किया जाता है. और टॉलरेंस और इम्पल्स कंट्रोल इसमें आ जाते हैं, जिसमें कि हम जिनको मैनेज कर रहे होते हैं. अडेप्टेबिलिटी रिलेट्स प्राइमरली टू चेंज मैनेजमेंट, दैट इज हाउ वी कोप विद एंड अडेप्ट टू पर्सनल एंड इंटरपर्सनल चेंज एज वेल एज चेंज इन आवर इमीडिएट एनवायरमेंट. ये कंसिस्ट होता है जनाब सब फैक्टर्स का, इंक्लूडिंग रियलिटी टेस्टिंग, फ्लेक्सिबिलिटी एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग. हाउ अडेप्टेबल यू आर इन अडेप्टिंग टू एनी एनवायरनमेंट, आपकी अडेप्टेबिलिटी देखी जाती है कि किसी एनवायरनमेंट के साथ कैसे है. जनरल मूड रिलेट्स टू अवर लेवल ऑफ सेल्फ मोटिवेशन. इट कंसिस्ट ऑफ सब फैक्टर्स इंक्लूडिंग ऑप्टिमिज्म एंड हैप्पीनेस. आपका जनरली मूड कैसा रहता है? ऑप्टिमिस्टिक, हैप्पी, खुश. और अगर ये है तो ये रिलेट करता है इमोशनल इंटेलिजेंस के साथ. गोलमैन मॉडल ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंस. इन गोलमैन्स लेटर राइटिंग्स इन द फील्ड ऑफ सोशल एंड इमोशनल इंटेलिजेंस, वी हैव सीन हिम रीनेम द फाइव ओरिजिनल कॉम्पिटेंसीज एंड कोलैप्स देम इनटू फोर. उसने ये चार चीजें कही, सेल्फ अवेयरनेस, सोशल अवेयरनेस, सेल्फ मैनेजमेंट, सोशल स्किल्स. चारों चीजें नामों से वाजे हैं कि क्या हो सकती हैं. उसने ये कहा कि जी इमोशनल इंटेलिजेंस मॉडल ये है जिसके अंदर ये चार चीजें होनी जरूरी हैं. सेल्फ अवेयरनेस होनी जरूरी है. आपको पता है सेल्फ अवेयरनेस क्या होती है? इमोशनल सेल्फ अवेयरनेस, एक्यूरेट सेल्फ असेसमेंट और सेल्फ कॉन्फिडेंस. सोशल अवेयरनेस होनी जरूरी है. एम्पैथी, अगेन द कॉन्सेप्ट इज नॉट न्यू फॉर यू. एम्पैथी क्या होता है? एम्पैथाइज करना, दूसरों के शूज में जाके पेन को फील करना. अगर ये आपके अंदर सोशल अवेयरनेस है, दूसरों के शूज में जाने का तरीका आपको आता है, दूसरों की फीलिंग्स को फील करने का तरीका आपको आता है, तो आपके अंदर एम्पैथी है. और अगर आपके अंदर एम्पैथी है तो दैट कंट्रीब्यूट्स टू योर सोशल अवेयरनेस, एंड द सोशल अवेयरनेस कंट्रीब्यूट्स टू योर इमोशनल इंटेलिजेंस. ऑर्गेनाइजेशनल अवेयरनेस, सर्विस ओरिएंटेशन, ये सब सोशल अवेयरनेस में आता है. सेल्फ मैनेजमेंट, सेल्फ मैनेजमेंट कौन कौन लोग हैं जो सेल्फ मैनेजमेंट पे बिलीफ रखते हैं? करते हैं, हम सब करते हैं, लेकिन हम में कितनी अच्छे तरीके से होती है? हमारा सेल्फ कंट्रोल क्या है? ट्रस्टवर्थीनेस, कॉन्शियसनेस, एडेप्टेबिलिटी, अचीवमेंट, ओरिएंटेशन, इनिशिएटिव्स. और ये सब अगर हम कर रहे हैं तो वी आर मैनेजिंग आवर सेल्फ वेरी फर्मली, वेरी नाइसली, एंड अकॉर्डिंग टू द गोल्डमैन मॉडल हम ये एस्पेक्ट रखते हुए इमोशनली इंटेलिजेंट हो सकते हैं. सोशल स्किल्स, डेवलपिंग अदर्स, लीडरशिप क्वालिटी होना,
इन्फ्लुएंस, कम्युनिकेशन अच्छी होनी, इफेक्टिव होनी, चेंज कैटलिस्ट, चेंज को जो है वो चेंज ला भी सकें और चेंज में अडेप्ट भी कर लें, कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट कर सकें, कॉन्फ्लिक्ट्स को मैनेज कर सकें, जो आपके दरमियान कॉन्फ्लिक्ट्स आए, दरमियान कॉन्फ्लिक्ट्स का मतलब कि आपकी लाइफ में जो कॉन्फ्लिक्ट आए, बाज़ दफ़ा अप्रोच कॉन्फ्लिक्ट होता है कि आपके पास दो चॉइसेस हैं और आपको एक चॉइस सेलेक्ट करनी है, तो कॉन्फ्लिक्ट आता है, तो फिर आप उस कॉन्फ्लिक्ट को सक्सेसफुली कैसे मैनेज करते हैं, फिर बिल्डिंग द बॉन्ड्स, फिर टीम वर्क, आपस में बॉन्डिंग करना, टीम वर्क पे काम करना, ये सारी सोशल स्किल्स में शामिल है। इसीलिए जब आप अपना CV बनाते हैं तो आप उसमें एक चीज लिखते हैं ना कि कैन वर्क इंडिपेंडेंटली, इंडिविजुअली, एज वेल एज पार्ट ऑफ अ टीम वर्क, एंड आई कैन मैनेज टू बी अ पार्ट ऑफ टीम। और ये सब कुछ आप लिखते हैं ना अपने CV में, उसको अफेक्टिव बनाने के लिए और उसको अच्छा बनाने के लिए, तो वो बेसिकली आप अपनी सोशल स्किल्स बता रहे होते हैं कि हमारे अंदर मौजूद हैं, एंड दैट कॉन्ट्रीब्यूट्स टू योर इमोशनल इंटेलिजेंस। 4 स्किल्स ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंस। नाउ इमोशनल इंटेलिजेंस इज मेड अप ऑफ 4 कोर स्किल्स दैट पेयर अप अंडर 2 प्राइमरी कॉम्पिटेंसीज, पर्सनल कॉम्पिटेंस और सोशल कॉम्पिटेंस होती है। पर्सनल कॉम्पिटेंस इज मेड अप ऑफ योर सेल्फ अवेयरनेस, क्योंकि बार बार रिपीटेशन है उन्हीं चीज़ों की, तो बेसिकली आप लोग ज़्यादा परेशान इसलिए ना हो कि टेक्निकल नहीं है, वो कॉन्सेप्ट जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं उनको अब सिर्फ देख रहे हैं कि कहाँ कहाँ पे किस किस तरह अप्लाई हुए हुए। तो पर्सनल कॉम्पिटेंस का नाम दिया इन्होंने कि ये पर्सनल कॉम्पिटेंस और सोशल कॉम्पिटेंस 2 कॉम्पिटेंस हैं जो कि अप्लाई हो रही हैं। पर्सनल कॉम्पिटेंस में अगेन पर्सनल चीज़ें, जिन जिन चीज़ों का से पर्सनैलिटी बनी है और वो उनमें हाई होंगी, तो ये इमोशनल इंटेलिजेंस से कहीं ना कहीं कोरिलेट करेंगी। पर्सनल कॉम्पिटेंस इज मेड अप ऑफ योर सेल्फ अवेयरनेस एंड सेल्फ मैनेजमेंट स्किल्स विच फोकस मोर ऑन योर यू इंडिविजुअली देन ऑन योर इंटरेक्शंस विद अदर पीपल। पर्सनल कॉम्पिटेंस इज योर एबिलिटी टू स्टे अवेयर ऑफ योर इमोशंस एंड मैनेज योर बिहेवियर एंड टेंडेंसीज। सेल्फ अवेयरनेस इज योर एबिलिटी टू एक्यूरेटली परसीव योर इमोशंस एंड स्टे अवेयर ऑफ देम एज दे हैपन। सेल्फ मैनेजमेंट इज योर एबिलिटी टू यूज अवेयरनेस ऑफ योर इमोशंस टू स्टे फ्लेक्सिबल एंड पॉजिटिवली डायरेक्ट योर बिहेवियर। अब ये सेल्फ अवेयरनेस और सेल्फ मैनेजमेंट हम पढ़ चुके हैं और ये एबिलिटीज की बात करें कि किस चीज को हेल्प आउट कर रही हैं। और फिर पर्सनल कॉम्पिटेंस खत्म होती है तो सोशल कॉम्पिटेंस, इट इज मेड अप ऑफ योर सोशल अवेयरनेस एंड रिलेशनशिप मैनेजमेंट स्किल्स। सोशल कॉम्पिटेंस इज योर एबिलिटी टू अंडरस्टैंड अदर पीपल्स मूड्स, बिहेवियर्स एंड मोटिव्स इन ऑर्डर टू इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ योर रिलेशनशिप्स। सोशल अवेयरनेस इज योर एबिलिटी टू एक्यूरेटली पिक अप ऑन इमोशंस इन अदर पीपल एंड अंडरस्टैंड वॉट इज रियली गोइंग ऑन। जो हम सोशल स्किल्स की नहीं बात हमने की थी, ये वही है। रिलेशनशिप मैनेजमेंट इज योर एबिलिटी टू यूज अवेयरनेस ऑफ योर इमोशंस एंड द अदर्स इमोशंस टू मैनेज इंटरेक्शंस सक्सेसफुली। तो ये उसकी रिलेशनशिप मैनेजमेंट है। इमोशनल इंटेलिजेंस, हाउ इट इज डिफरेंट फ्रॉम इंटेलिजेंट क्वोशेंट, जो हमने लास्ट लेक्चर में भी पढ़ा। और इंटेलिजेंट क्वोशेंट क्या था? मेंटल एज डिवाइडेड बाय योर मेंटल स्कोर, जो आपका था, जो कि मेजरमेंट ऑन इंटेलिजेंस टेस्ट था, दैट वॉज द स्कोर डिवाइडेड बाय योर क्रोनोलॉजिकल योर ओन एज मल्टीप्लाई बाय 100 इक्वल्स टू IQ। इमोशनल इंटेलिजेंस टैप्स इन टू अ फंडामेंटल एलिमेंट ऑफ ह्यूमन बिहेवियर दैट इज डिस्टिंक्ट फ्रॉम योर इंटेलेक्ट। देर इज नो नोन कनेक्शन बिटवीन IQ एंड इमोशनल इंटेलिजेंस। यू सिंपली कांट प्रिडिक्ट इमोशनल इंटेलिजेंस बेस्ड ऑन हाउ स्मार्ट समवन इज। इंटेलिजेंस इज योर एबिलिटी टू लर्न एंड इट्स द सेम एट एज 15 एज इट इज एट एज 50। इमोशनल इंटेलिजेंस ऑन द अदर हैंड इज अ फ्लेक्सिबल सेट ऑफ स्किल्स दैट कैन बी एक्वायर्ड एंड इम्प्रूव्ड विद प्रैक्टिस। ऑल्दो सम पीपल आर नेचुरली मोर इमोशनली इंटेलिजेंट देन अदर्स, यू कैन डेवलप हाई इमोशनल इंटेलिजेंस इवन इफ यू आर नॉट बॉर्न विद इट। दिस इज द मोस्ट पॉजिटिव एस्पेक्ट ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंस। आप अपनी इमोशनल इंटेलिजेंस को किसी भी एज में बढ़ा सकते हैं। एंड आपको हमने ये बताया था कि एक इनबॉर्न थ्योरी है जिसके मुताबिक आप में, आपकी जेनेटिक्स में इंटेलिजेंस मौजूद है, मगर इमोशनल इंटेलिजेंस में ऐसा कुछ नहीं है। यू कैन लर्न इमोशनल इंटेलिजेंस, इट इज इमोशन, EI इज लिंक टू परफॉर्मेंस। हाउ मच ऑफ एन इम्पैक्ट डज इमोशनल इंटेलिजेंस हैव ऑन योर प्रोफेशनल सक्सेस? द शॉर्ट आंसर इज अ लॉट। आपकी प्रोफेशनल सक्सेस पे इमोशनल इंटेलिजेंस का बहुत बड़ा रोल है। इट्स अ पावरफुल वे टू फोकस योर एनर्जी इन वन डायरेक्शन विद अ ट्रेमेंडस रिजल्ट, और इट इज द फाउंडेशन फॉर अ होस्ट ऑफ क्रिटिकल स्किल्स। इट इम्पैक्ट्स मोस्ट एवरीथिंग यू से एंड डू
each day. Emotional intelligence is the single biggest predictor of performance in the workplace and the strongest driver of leadership and personal excellence. तो इतनी इम्पॉर्टेंट है ये आपके, इसलिए ये सक्सेस के साथ इसको रिलेट करते हैं इमोशनल इंटेलिजेंस को, और आपकी वर्क परफॉर्मेंस बताती है कि आपकी इमोशनल इंटेलिजेंस ज्यादा है. व्हाट रियली हैपन के ये पूरा आपके सामने एक चार्ट है. इस चार्ट में आप देखें कि एक इवेंट है जो कि इंटरप्रिटेशन ऑफ थॉट और बिलीफ कर रहे हैं. जैसे कोई भी इवेंट हुआ उससे रिलेटेड उस इवेंट की इंटरप्रिटेशन हुई, आपके इमोशंस आपकी फीलिंग्स ने रिएक्ट किया, हुआ क्या कि देन यू कम्युनिकेट और आपका बिहेवियर सामने आया, और दैट कम्युनिकेशन इज शोइंग योर इमोशनल इंटेलिजेंस. योर बिहेवियर इज शोइंग एंड योर कम्युनिकेशन. सो ये आपकी आप में और एक और इंसान में एक ही इवेंट के साथ रिलेटेड दो डिफरेंट रिएक्शंस हो सकते हैं. एक मैंने आपको पहले एग्जांपल दी थी, गाड़ी आपको किसी कोई मार के जाता है, हल्की सी आपको टच होती है, एक शख्स जो है वो इसको रिएक्ट करता है बड़ा काम और कूल तरीके से, और दूसरा शख्स इसको रिएक्ट करता है बड़े एग्रेसिव तरीके से. वाकया सेम है, फीलिंग्स डिफरेंट है, इमोशंस डिफरेंट है, और उन इमोशंस ने कम्युनिकेशन या उनको द वे दे बिहेव दैट मेड डिफरेंट, एंड दैट इज एक्चुअली शोइंग योर इमोशनल इंटेलिजेंस. हाउ यू आर डीलिंग विद द सेम इवेंट, टू डिफरेंट पीपल आर डीलिंग विद द सेम इवेंट इन अ डिफरेंट मैनर, दैट मैनर इज शोइंग देयर इंटेलिजेंस. ये भी आपको जो सबसे पॉजिटिव बात बार बार मैं कर रही हूँ वो है इमोशनल इंटेलिजेंस कैन बी डेवलप्ड. इट कैन बी डेवलप्ड इन यू, इट कैन बी डेवलप्ड इन एनीबडी. सो द कम्युनिकेशन बिटवीन योर इमोशनल एंड रैशनल ब्रेन इज द फिजिकल सोर्स ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंस. द पाथवे फॉर इमोशनल इंटेलिजेंस स्टार्ट्स इन द ब्रेन एट द स्पाइनल कॉर्ड. आपने ये पूरा एक अमल पढ़ा है ना, स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन का ताल्लुक क्या है, ये आपने नर्वस सिस्टम में पढ़ा है. तो your primary senses enter here and must travel to the front of your brain before you can think rationally about your experience. आपके साथ कोई एक्सपीरियंस हुआ, कोई वाकया हुआ, तो इस पाथ से उसको गुजर के मैसेज देना है ब्रेन को, जो कि स्पाइनल कॉर्ड से शुरू होता है, सेंसरी जो है आपके न्यूरॉन्स उनसे शुरू होता है, स्पाइनल कॉर्ड में जाता है, स्पाइनल कॉर्ड से आपके ब्रेन में जाता है. However, first they travel through the limbic system, the place where emotions are generated. So we have an emotional reaction to events before our rational mind is able to engage. Emotional intelligence requires effective communication between the rational and emotional centers of the brain. So अब आप देखें कि इसमें बायो थोड़ी सी इन्वॉल्व तो है, लेकिन हम इसको लर्निंग कैसे करते हैं, हम इसको डेवलप कैसे करते हैं, क्योंकि इसमें बायो भी इन्वॉल्व है, इसमें आउटर जो है वो वर्ल्ड भी इन्वॉल्व है. तो इसकी लर्निंग कैसे करते हैं, इसको डेवलप कैसे करते हैं, इसको हम इसको अपनी पार्ट ऑफ पर्सनैलिटी कैसे बनाते हैं इमोशनल इंटेलिजेंस को, कि हम वी कैन डिवेलप इट एंड वी कैन जस्ट क्रिएट समथिंग विच इज सेंडिंग द मैसेज जो ब्रेन को जा रहा है, हम उसको किस तरह से क्रिएट कर रहे हैं. एक टर्म है जो कि न्यूरोलॉजिस्ट यूज करते हैं, दैट इज प्लास्टिसिटी. इसको ब्रेन की एबिलिटी को चेंज करने के लिए, प्लास्टिसिटी दैट इज अननेचुरल एनवायरमेंट को क्रिएट करना. प्लास्टिक सर्जरी तो सुना होगा ना आपने, इसी तरह से न्यूरोलॉजी में प्लास्टिसिटी करना, ब्रेन की एबिलिटी को चेंज करना. योर ब्रेन ग्रोज न्यू कनेक्शंस एज यू लर्न न्यू स्किल्स. द चेंज इज ग्रेजुअल एज योर ब्रेन सेल्स डेवलप न्यू कनेक्शंस टू स्पीड द एफिशिएंसी ऑफ न्यू स्किल्स व्हिच आर रिक्वायर्ड. यूजिंग स्ट्रेटजीज टू इंक्रीज योर इमोशनल इंटेलिजेंस अलाउज द बिलियंस ऑफ माइक्रोस्कोपिक न्यूरॉन्स लाइनिंग द रोड बिटवीन द रैशनल एंड इमोशनल सेंटर्स ऑफ योर ब्रेन टू ब्रांच ऑफ स्मॉल आर्म्स मच लाइक अ ट्री टू रीच आउट टू द अदर सेल्स. अ सिंगल सेल कैन ग्रो 15,000 connection with its neighbors. This chain reaction of growth ensures it's easier to kick this new behavior into action in the future. Once you train your brain by repeatedly using new emotional intelligence strategies, emotionally intelligent behavior becomes habit. हम इमोशनल इंटेलिजेंस डेवलप करने की बात कर रहे हैं ना, तो ये आप लोग बहुत अच्छे तरीके से समझ सकते हो अगर मैं आपको इसमें ये समझाऊं कि रमजान का महीना 30 days आप रोज़ा रख रहे हो, और रोज़ा रखने के साथ कुछ और अहकाम हैं जो आप फॉलो कर रहे हो. क्या खाना पीना तो आप छोड़ ही रहे हो, बट नमाज में रेगुलर हो रहे हो, कुछ झूठ बोलने से मना किया गया है तो झूठ भी नहीं बोल रहे, अच्छे नेक काम करने की हिदायत की गई है, ऑल्ट्रिस्टिक बिहेवियर अपनाने को कहा गया है तो वो भी कर रहे हो, और कोशिश कर रहे हो कि रोज़े के दौरान
حسد نہ کرو، تکبر نہ کرو، کچھ ایسی چیزیں، غصہ نہ کرو، کچھ ایسی چیزیں جو کہ ایموشنلی آپ کو نیگیٹو پرسنالٹی بناتی ہیں، نیگیٹو وہ بناتی ہیں، وہ آپ رمضان میں اوائڈ کرتے ہو اگر آپ غور کرو. پھر کیا ہوتا ہے، یہ 30 ڈیز کیوں ہوتے ہیں؟ 30 ڈیز اس لیے ہوتے ہیں کہ 30 ڈیز میں یوزلی ایک سیل اپنی لرننگ میں 30 to 40 ڈیز لیتا ہے چینج ہونے میں. اس میں ایک جو میٹیریل ہے، یہ جو میں پورا آپ کو سمجھا رہی ہوں نا کہ ایموشنل انٹیلیجنس کس طرح بڑھتی ہے، تو وہ جو ایبلٹیز ہیں وہ آپ کے اندر سیل کے طور پہ لرن ہو جاتی ہیں. یعنی آپ کا لمبک سسٹم کے تمام سیلس ان ایموشنس کو جو ہے وہ کریٹ کر رہا ہے، وہ ریئیکشن دے رہا ہے جو کہ ڈیزائریبل اور پازیٹیو ہیں. اور یہ لرننگ آپ کی بایولوجی میں بھی ہو گئی، آپ کے لمبک سسٹم کی، نروس سسٹم کی، برین، اسپائنل کارڈ، سب کی لرننگ ہو گئی. اور ایموشن کریٹ کرنے والے سسٹم کی اگر آپ کی لرننگ ہو گئی تو وہ لرننگ آپ کی پرماننٹ ہو سکتی ہے. وہ پرماننٹ ہو گئی تو وہ رمضان کا 30 دن آپ کے پورے سال پر حاوی ہو جاتے ہیں اگر آپ نے اس میں لرننگ کی ہے. اور یہی فلسفی ہے، سائنس یہی پروف کرتی ہے کہ اگر 30 to 40 ڈیز تک آپ کسی ایکٹیویٹی میں انوالو ہیں اور جو کنٹینیوس ایموشنز آپ کے کریٹ ہو رہے ہیں، نکل رہے ہیں، وہ لرن بھی ہو رہے ہیں، اور جن کو آپ کانشیسلی سپورٹ کر رہے ہیں، یعنی اگر آپ غصے سے بچ رہے ہیں تو وہ مے بی آپ کی، آپ شروع میں آپ بچ رہے ہیں، شروع میں آپ کانشیس ایفرٹ کر رہے ہیں، اور پھر وہ آپ کی لرننگ ہو گئی اور پھر آپ کو غصہ آ ہی نہیں رہا. تو یہ ایک اس کی ایگزامپل زیادہ اچھی ہے کہ ہم ڈیولپ کیسے کر سکتے ہیں. ہم ایک تو ڈیولپ ایسے کر سکتے ہیں کہ ایک تو اپرنٹ باتیں، کچھ ٹپس ہیں جو میں آپ کو بتاتی رہتی ہوں اکثر کہ بھی اس طرح کر سکتے ہیں. ایونٹ میں سارا رول فیلنگ کا ہوتا ہے، جو ایموشن ہے، جو تھاٹ ہے، وہ نیگیٹو نہ ہو، اس کو ریپلیس کرو پازیٹیو کے ساتھ. لیکن ایک رول ہوتا ہے کنٹینیوس جو ہے اس سچویشن میں آ جانا کہ آپ کا ایک ایک سیل یہ اپنے آپ کو یاد دلا دے کہ یہ لرننگ میری ہو چکی ہے اور اب اس لرننگ کو چینج کرنا مشکل ہے. تو یہ بیسیکلی یہ ایسپیکٹ ہے. اگر آپ نے یہ ایسپیکٹ سمجھ لیا، ایون رمضان کا بھی یہ ایسپیکٹ جو لرننگ کے حوالے سے میں نے آپ سے بات کی، تو آپ لوگ یہ سمجھ لو گے کہ اس کے پیچھے یہ سائنس انوالو ہے، یہ آپ کی بایو میں چینجز آ رہی ہیں، باڈی میں چینجز آ رہی ہیں اگر آپ یہ عمل کر رہے ہو. ایموشنل انٹیلیجنس کو اس طرح ڈیولپ کیا جا سکتا ہے، ڈیولپنگ یور ایموشنل انٹیلیجنس تھرو 5 key skills. طرح طرح سے ہم اس کو ڈسکس کر رہے ہیں تاکہ تھوڑا سا آپ لوگوں کو یہ اس کا آئیڈیا ہو جائے. ایموشنل انٹیلیجنس سکل نمبر 1، دا ایبلٹی ٹو کوئکلی ریڈیوس دا اسٹریس. سکل 2، ایبلٹی ٹو ریکگنائز اینڈ مینج یور ایموشنز. سکل 3، ایبلٹی ٹو کنیکٹ ود ادرز یوزنگ نان وربل کمیونیکیشن. 4، ایبلٹی ٹو یوز ہیومر اینڈ پلے ٹو ڈیل ود چیلنجز. 5، ایبلٹی ٹو ریزالو کانفلکٹس پازیٹیولی اینڈ ود کانفیڈینس. اب یہ دیکھ رہے ہیں نا آپ کے سامنے تھنکنگ، فیلنگ اور ایموشنل انٹیلیجنس اور ایموشنس کا کیا تعلق ہے. اب ایبلٹی ٹو کوئکلی ریڈیوس دا اسٹریس، آپ نے اسٹریس کے اوپر بہت بڑا لیکچر ایک لیا ہوا ہے اور اس کو تھوڑا سا پھر ریوائز کر لیں گے. ڈیولپ یور اسٹریس بسٹنگ اسکلس بائی ورکنگ تھرو دا فالوئنگ 3 steps. ریئلائز وین یو آر اسٹریسڈ، آپ ریئلائز کرو. دا فرسٹ اسٹیپ ٹو ریڈیوس اسٹریس از ریکگنائزنگ، سیلف اویئرنیس. سیلف اویئرنیس بار بار آپ کو بتا رہی ہوں، سیلف اویئر ہوں آپ اپنی پرابلم کے ساتھ، اپنے آپ کے ساتھ، تو آپ اسٹریس کو بھی ریئلائز کریں گے. واٹ اسٹریس فیلز لائک، ہاؤ ڈز یور باڈی فیل وین یو آر اسٹریسڈ، آر یور مسلز اور اسٹمک ٹائٹ اور سور، آر یور ہینڈز کلینچڈ، از یور بریتھ شیلو. بینگ اویئر آف یور فزیکل ریسپانس ٹو اسٹریس ول ہیلپ ریگولیٹ دا ٹینشن وین اٹ اکرز. آئیڈینٹیفائی یور اسٹریس ریسپانس، اب آئیڈینٹیفائی کرو، پرسیو کرو، انڈرسٹینڈ کرو. بار بار آپ کو بتا رہے ہیں پرسیپشن آف اے سچویشن از امپورٹنٹ اینڈ دین گیونگ میننگ از امپورٹنٹ، انڈرسٹینڈنگ اٹ از امپورٹنٹ، اینڈ دین یو ول گو ٹوورڈز دا سولوشن. ایوری ون ریئیکٹس ڈفرینٹلی ٹو اسٹریس. اف یو ٹین ٹو بیکم اینگری اور ایجیٹیٹڈ انڈر اسٹریس، یو ول ریسپونڈ بیسٹ ٹو اسٹریس ریلیف ایکٹیویٹیز دیٹ کوئٹ یو ڈاؤن. اف یو ٹین ٹو بیکم ڈپریسڈ اور وڈڈرون، یو ول ریسپونڈ بیسٹ ٹو اسٹریس ریلیف ایکٹیویٹیز دیٹ آر اسٹیمولیٹڈ. یہ آپ ہر ایک اپنا اپنا ریئیکشن ہے، آپ کیا سمجھتے ہو، آپ اسٹریس کو ریسپانس کیسے کرتے ہو. If you tend to freeze speeding up in some ways while slowing down in others, you need stress relief activities that provide both comfort and stimulation. تو آپ کا طریقہ ہے کہ آپ کس طرح اسٹریس کو سمجھ رہے ہو. ڈسکور دا اسٹریس بسٹنگ ٹیکنیکس دیٹ ورک فار یو.
आप अपने लिए जरा स्ट्रेस बस्टिंग टेक्निक ढूंढो जो आपके लिए काम करती है. आपके लिए क्या काम करते हैं? आप म्यूजिक सुन लेते हो, आप जो है टीवी देख लेते हो, क्रिकेट मैच देख लेते हो, आप क्या करते हो आप जब आपको स्ट्रेस हो रहा है? लेकिन सबकी अपनी अपना तरीका है. कोई लोग नमाज पढ़ते हैं, कोई लोग कहते हैं कि हमें हम जो है वो फ्रेश फील करते हैं अगर हम मुंह धोने जाके, हम फ्रेश फील करते हैं अगर हम जो है दोस्तों के साथ आउटिंग पे चले जाएं, और हम फ्रेश फील करते हैं अगर हम अकेले बैठे रहें, और हम स्ट्रेस से दूर हो जाते हैं थोड़ी देर के लिए. और हमारा यही तरीका है. तो पहले तो आपने आप स्ट्रेस को समझो, आइडेंटिफाई करो, अंडरस्टैंड करो, डिस्कवर करो कि कौन सी टेक्निक आप पर अप्लाई हो रही है. द बेस्ट वे टू रिड्यूस स्ट्रेस क्विकली इज बाय एंगेजिंग वन और मोर ऑफ योर सेंसेस. साइट, साउंड, स्मेल, टेस्ट एंड टच. तो पाकिस्तान में ज़्यादातर क्या कर रहे हैं हम? वैसे तो इस पर कोई रिसर्च करनी चाहिए, रिसर्च नहीं की, लेकिन एक ऑब्जर्वेशन है हमारी कि हम सबसे ज़्यादा टेस्ट को तरजीह नहीं देते स्ट्रेस में. यूजली हम बहुत ज़्यादा खाना शुरू कर देते हैं या हम छोड़ भी देते हैं कभी कभी. तो स्ट्रेस में अक्सर हम खाना शुरू कर देते हैं, तो इट मीन्स कि हम अपने टेस्ट को जो है यूज़ करते हुए हम अपने स्ट्रेस को दूर कर रहे हैं. ईच पर्सन रिस्पॉन्ड्स डिफरेंटली टू सेंसरी इनपुट, सो यू नीड टू फाइंड थिंग्स दैट आर सूदिंग और एनर्जाइजिंग यू. चाय पी सकते हो कभी कभी स्ट्रेस में, चाय भी तो पीते हो ना आप लोग, तो आप अपना माइनर सा स्ट्रेस दूर कर देते हो. मेजर स्ट्रेस दूर करने के लिए बड़े और ज्यादा स्टेप्स करते हो. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू आर अ विजुअल पर्सन, यू कैन रिलीव स्ट्रेस बाय सराउंडिंग योरसेल्फ विद अपलिफ्टिंग इमेजेस. अगर आप विजुअल पर्सन हो, आपको देखना पसंद है अच्छी सीनरीज, अच्छी चीजें, अच्छे इमेजेस. इफ यू रिस्पॉन्ड मोर टू साउंड, तो फिर आप क्या करोगे? म्यूजिक वगैरह सुन लोगे, प्यारी सी आवाज सुन लोगे, नेचर साउंड सुन लोगे, और द साउंड ऑफ अ वाटर फाउंटेन हेल्प्स टू क्विकली रिड्यूस योर स्ट्रेस लेवल. वैसे ये ट्राई किया गया है, और एक रिसर्च के मुताबिक जो नेचर साउंड सुनते हैं ना, चिड़ियों की चहचहाना जो सुनते हैं, उनका स्ट्रेस कहते हैं 3 महीने तक अगर आप कंटिन्यूसली जब भी थके हुए हों, स्ट्रेस फील कर रहे हों, टेंशन में हों, और वो साउंड सुने, तो आप बड़ी जल्दी उस साउंड को रिमेंबर करते हैं. और अगर आप नहीं भी साउंड अवेलेबल होती कभी कभी, तो आप उसको आंखें बंद करके और जब आपको सुनने की कोशिश करते हैं, तो अक्सर आपको आपका स्ट्रेस रिलीज हो जाता है, जस्ट बिकॉज यू आर यूज टू रिलीज योर स्ट्रेस थ्रू दिस साउंड. डिपेंड अपॉन योर पर्सनैलिटी. इमोशनल इंटेलिजेंस, जो स्किल 2 थी ना, द एबिलिटी टू रिकग्नाइज एंड मैनेज योर इमोशंस. ये अगेन दिस इज अ रिपीटेशन ऑफ मेनी प्रीवियस कॉन्सेप्ट्स वी हैव ऑलरेडी स्टडीड. मेनी पीपल आर डिस्कनेक्टेड फ्रॉम देयर इमोशंस, स्पेशली स्ट्रांग कोर इमोशंस सच एज एंगर, सैडनेस, फियर एंड जॉय. दिस मे बी द रिजल्ट ऑफ नेगेटिव चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस. नेगेटिव चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस की बात कौन करता है हमारे यहाँ? फ्रॉइड करता है ना बहुत ज्यादा. तो फ्रॉइड का भी रोल आ गया यहाँ थोड़ा सा, कि बचपन के जो एक्सपीरियंसेस हैं उनकी वजह से जो डिसकनेक्शन है अपने इमोशंस के साथ, जैसे कि पता ही नहीं चल रहा कि एंगर है, सैडनेस है, फियर है, कि जॉय है, क्या है. तो दिस मे बी द रिजल्ट ऑफ नेगेटिव चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस दैट taught you to try to shut off your feelings. Just don't show off your feelings, just shut off your feelings. हमेशा ये कहा गया अगर बचपन में कि feelings को छुपा के रखो, बताओ नहीं, expression नहीं दो, और feelings को यहाँ तक expression ना दो कि अपने आप को भी नहीं हम पता लगने देते कि हम इस वक्त किस position से गुजर रहे हैं, और हमारी self-awareness में actually कमी आई हुई होती है. तो unfortunately without emotional awareness we are unable to fully understand our own motivations and needs or to communicate effectively with others. What kind of a relationship do you have with your emotions? Do you experience feelings that flow encountering one emotion after another as your experiences change from moment to moment? Are your emotions accompanied by physical sensations that you experience in places like your stomach or chest? Do you experience discrete feelings and emotions such as anger, sadness, fear, joy, each of which is evident in subtle facial expressions? Can you experience intense feelings that are strong enough to capture both your attention and that of others? Do you pay attention to your emotions? Do they factor into your decision making? अब आपके emotions के साथ आपका क्या ताल्लुक है? क्या इन सारे सवालों के जवाब आप दे सकते हो? जब आपके ऊपर कोई stressful situation है या कोई ऐसी situation जिसमें आपको कोई solution चाहिए, तो देखो इन सारे सवालों के जवाब देखो और फिर बताओ कि moment to moment आपके क्या experiences change हो रहे हैं, और क्या क्या फर्क पड़ रहा है आपके जो है वर्किंग ऑफ योर बॉडी पे, क्या फर्क पड़ रहा है, और आप क्या फील कर रहे हो,
किस किस्म की स्ट्रांग फीलिंग्स हैं, आपकी अटेंशन किस तरफ जाती है, बेसिकली सेल्फ अवेयरनेस, एवरीथिंग इज रिलेटेड टू योर सेल्फ अवेयरनेस. नाउ द स्किल थ्री. स्किल थ्री इज अबाउट द एबिलिटी टू कनेक्ट विद अदर्स यूजिंग नॉन वर्बल कम्युनिकेशन. बींग अ गुड कम्युनिकेटर रिक्वायर्स मोर देन जस्ट वर्बल स्किल्स. खाली वर्बल स्किल्स नहीं होती, और भी बड़ी सारी स्किल्स होती हैं और दैट आर नॉन वर्बल स्किल्स. और वो क्या है? सक्सेसफुल नॉन वर्बल कम्युनिकेशन डिपेंड्स ऑन योर एबिलिटी टू मैनेज योर स्ट्रेस, रिकग्नाइज योर ओन इमोशंस एंड अंडरस्टैंड द सिग्नल्स यू आर सेंडिंग एंड रिसीविंग वेन कम्युनिकेटिंग. फोकस ऑन द अदर पर्सन. If you are planning what you are going to say next, daydreaming or thinking about something else, you are almost certain to miss non-verbal cues and other subtleties in the conversation. That is, कि आप अदर पर्सन पे फोकस कर रहे हैं. मेक आई कॉन्टेक्ट करें. आई कॉन्टेक्ट कैन कम्युनिकेट इंटरेस्ट, मेंटेन द फ्लो ऑफ अ कन्वर्सेशन एंड हेल्प गॉज दियर अदर पर्सन रिस्पॉन्स. अगर आप आई कॉन्टेक्ट से बात कर रहे हैं तो दैट इज यू आर managing your emotions, you are balancing with your you are actually trying to effectively communicate. In other words, to pay attention, attend kar rahe hain to non-verbal cues you are sending and receiving, such as facial expressions, tone of your voice, posture and gestures, touch and the timing and pace of the conversation. Aur मुझे नहीं मालूम कि मैं पेस ऑफ कन्वर्सेशन जो है वो हम जो है वो कितने उससे कर रहे हैं, लेकिन एक चीज़ कि क्या टाइमिंग्स हैं, किस टोन में बात की जा रही है, क्या फेशियल एक्सप्रेशन किस टाइम पर दिया जा रहा है, दिस इज़ ऑल इम्पॉर्टेंट. सो इफ़ यू आर हैविंग ऑल दीज थिंग्स, दीज आर ऑल रिलेटेड टू द स्किल्स विच आर रिलेटेड टू इमोशनल इंटेलिजेंस. Skill number four is the ability to use humor and play to deal with challenges. Humor, laughter and play are natural antidotes to life's difficulties. Kya khayal aapka? They lighten your burdens and help you keep things in perspective. Playful communication broadens your emotional intelligence and helps you take harsh hardship by allowing you to view your frustration and disappointment from new perspectives. Laughter and play enable you to survive annoyances, hard times and setbacks. जब बहुत थके हुए होते हैं ना, बहुत थके हुए, तो ग्रुप में कभी बैठे हुए हैं और काम कर रहे हैं और कामों में लगे हुए हैं, और आपके दरमियान कोई एक आपका दोस्त, आपकी दोस्त बैठी होगी जो अचानक बोले, कोई बड़ा ही प्यारा सा जोक सुना दे या कोई बहुत प्यारी सी बात कर दे, और उस हार्ड टाइम में, उस सख्त वक्त में एकदम से माहौल को लाइट कर दे, तो वो आपके स्ट्रेस को कम करेगा और आपकी इमोशनल इंटेलिजेंस को बढ़ाएगा और आपकी इमोशनल इंटेलिजेंस का जो है ना शो करेगा. अगर आपके अंदर ये स्किल मौजूद है टू यूज़ योर ह्यूमर एंड प्ले टू डील विद द चैलेंजेस, चैलेंजेस मिले तो उनको कैसे आप डील करते हो, डाउन हो जाते हो, स्ट्रेस में आ जाते हो या उसको डील करते हो, that is also emotional intelligence. Smooth over differences. Using gentle humor often helps you say things that might be otherwise difficult to express without creating a flap. Humor ko use karna otherwise jo cheeze bahut mushkil hoti hai kehni, wo through humor aap keh dete ho, but iska ye matlab nahi ki tans karte raho ya criticism karte raho, mazak mein kisi ka dil dukhate raho, basically wo emotional intelligence nahi hai. Balki bahut log to ह्यूमर यूज़ करते हुए अपना मजाक उड़ा रहे होते हैं और वो नॉर्मल हालात में वो अपने बारे में नहीं वो बात कर रहे होते, मगर ह्यूमर यूज़ करते हुए वो कर रहे होते हैं. दैट इज़ ऑल्सो पार्ट ऑफ योर इमोशनल इंटेलिजेंस. एक ही वक्त में रिलैक्स और एनर्जाइज करो. रिलैक्स भी करो, एनर्जी भी फील करो एक ही टाइम में. द प्लेफुल कम्युनिकेशन रिलीव्स फटीग एंड रिलैक्सेस योर बॉडी विच अलाउज यू टू रिचार्ज एंड अकम्प्लिश मोर. आप रिलैक्स करें. रिलैक्स करने का मतलब यह है कि आपकी जो कम्युनिकेशन है वो दैट इज़, अगर आप जो मैं अभी आपको मिसाल दी ना कि आप ग्रुप में बैठे हैं, बहुत सख्त काम किया आपने, बड़ा हार्ड वर्क करने के बाद कोई आप में मजाक कर रहा है, या उस ड्यूरिंग दैट वर्क भी एक ह्यूमर, एक बड़ा प्यारा सा जोक सामने आया उस सिचुएशन के मुताबिक, या हंसते हुए बात हो रही है, आप उसी टाइम पर एक्चुअली रिलैक्स कर रहे हो और उसी टाइम पर आप एनर्जी भी पैदा करो. किस तरह? अपनी प्लेफुल होने की वजह से, अपने ह्यूमर की वजह से. और बिकम मोर क्रिएटिव. व्हेन यू लूजन अप यू फ्री योरसेल्फ ऑफ रिजिड वेज ऑफ थिंकिंग एंड बीइंग, अलाउइंग यू टू गेट क्रिएटिव एंड सी थिंग्स इन अ न्यू वेज. द एबिलिटी टू रिजॉल्व द कॉन्फ्लिक्ट्स पॉजिटिवली एंड विद कॉन्फिडेंस.
Resolving the conflict in healthy, constructive ways can strengthen trust between people. When conflict isn't perceived as threatening or punishing, it fosters freedom, creativity, and safety in relationships. Stay focused in the present. When you are not holding on to your old hurts and resentment, you can recognize the reality of a current situation and view it as a new opportunity for resolving old feelings about conflicts. Focused rehna, present mein rehna, apne arguments ko choose kare. Khud arguments take time and energy, especially if you want to resolve them in a positive way. Consider what is worth arguing about and what is not. Forgive karna, maaf karna emotional intelligence ko sabse zyada badhata hai. Forgive karna apne aap ko aur dusron ko. Other for people's hurtful behavior is in the past. To resolve conflict, you need to give up the urge to punish or seek revenge. आप उनको भी माफ करें और अपने को भी माफ करें. और ये emotional intelligence का एक बड़ा important aspect है. माफ कैसे किया जाता है? माफ कैसे किया जाता है? ये बताएं. Forgiveness ऐसी trait है. देखें आप कि आपको हमेशा कहा गया कि forgive करो, माफ करो. छोटी-छोटी चीजों पे अपने आप को माफ करें, दूसरों को माफ करें. खुद बखुद आपका गुस्से का एलिमेंट, एग्रेशन, वायलेंस ये सब कम होगा, एंजाइटी भी कम होगी, फियर भी कम होगा, और जब ये कम होगा तो इमोशनल इंटेलिजेंस खुद ब खुद हाई होगी. तो माफ़ करना इज़ वन ऑफ द पार्ट ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंस, और ये स्किल जिसके अंदर मौजूद होती है वो लकीस्ट पर्सन ऑन द अर्थ है. एंड कॉन्फ्लिक्ट्स दैट कांट बी रिजॉल्व्ड, इट टेक्स टू पीपल टू कीप एन आर्ग्यूमेंट गोइंग. यू कैन चूज टू डिसएंगेज फ्रॉम अ कॉन्फ्लिक्ट इवन इफ यू स्टिल डिसएग्री. बहुत ज़्यादा बहस कर रहे हैं, डिसएग्री कर रहे हैं, और नज़र आ रहा है कि यू कैन नॉट कन्विंस द अदर पर्सन. इट्स मच बेटर कि उसको एंड कर दें, उसको ख़त्म कर दें, उसको रिजॉल्व कर दें. उसको आप डिसएग्री भी कर रहे हैं तो उस जगह पर रुक जाएं. तो इमोशनल इंटेलिजेंस को में एक ये रोल भी प्ले हो रहा है. अब देखें कि अगर आपके अंदर इमोशनल इंटेलिजेंस मौजूद है या किसी के अंदर इमोशनल इंटेलिजेंस है, जो कि मौजूद है आप लोगों के अंदर आई एम श्योर, तो इमोशनल इंटेलिजेंस का क्या क्या अफेक्ट हो रहा है और कहाँ कहाँ पर इफेक्टिव है ये आपकी परफॉर्म, क्योंकि रिलेटेड है वर्क परफॉर्मेंस के साथ. तो डेफिनेटली आपका वर्क रिलेटेड जो है वो इमोशनल इंटेलिजेंस के साथ रिलेट कर रहा है. इट कैन हेल्प यू नेविगेट द सोशल कॉम्प्लेक्सिटीज ऑफ द वर्क प्लेस, लीड एंड मोटिवेट अदर्स एंड एक्सेल इन योर करियर. इन फैक्ट व्हेन इट कम्स टू गॉजिंग द जॉब्स कैंडिडेट्स, मेनी कंपनीज नाउ व्यू इमोशनल इंटेलिजेंस एज बींग एज इम्पॉर्टेंट एज टेक्निकल एबिलिटी एंड रिक्वायर ईक्यू टेस्टिंग बिफोर द हायरिंग. देखें कितना इम्पॉर्टेंट है कि कुछ कंपनीज ने तो अपना पार्ट बना लिया है कि हायरिंग से पहले ईक्यू इमोशनल इंटेलिजेंस जो है, इमोशनल कोशेंट जो है वो मेजर करके हमें बताया जाए इस बंदे का. फिर योर फिजिकल हेल्थ, इफ यू आर अनेबल टू मैनेज योर स्ट्रेस लेवल्स इट कैन लीड टू सीरियस हेल्थ प्रॉब्लम्स. अनकंट्रोल्ड स्ट्रेस कैन रेज बीपी, suppress the immune system, increase the risk of heart attack and stroke, contribute to infertility and speed up the aging process. The first step to improving emotional intelligence is to learn how to relieve your stress. So stress ki jo humne itni sari techniques padhi hain ye iske sath bahut related hai, aur aapki emotional intelligence aapki physical health ko improve karta hai. Your mental health, of course it is related to your mental health. Uncontrolled stress can also impact your mental health, making you vulnerable to anxiety and depression. If you are unable to understand and manage your emotions, you will also be open to mood swings. While an inability to form strong relationships can leave you feeling lonely and isolated. Your relationship, aapke relationship ko bhi affect karta hai. By understanding your emotions and how to control them, you are better able to express how you feel and understand how others are feeling. This allows you to communicate more effectively and forge stronger relationships both at work and in your personal life. आपके mental health, आपके relationships, आपके इन सब चीज़ों को ये affect कर रहा है. और how can you improve your emotional intelligence? Some people make the world more special just by being in it. तो अब आप अपनी emotional, those some people must be having very high level of emotional intelligence. Pay attention to self and others' body language. Listen more, speak less, develops empathy. Get curious, not furious. Watch what you say, especially when frustrated or annoyed. Reframe negative emotions into curiosity. This makes absolutely no sense to me. Can be replaced with, do you see something in this that I must be missing?
देखा, आप अपनी थिंकिंग, अपनी लैंग्वेज को चेंज करो, अपनी जो स्टेटमेंट है उसको आगे पीछे कर दो, तो एक दिन आता है कि आपकी वो थिंकिंग बन जाती है, आप बजाय फ्यूरियस होने के क्यूरियस हो जाओ। और ये सवाल इस तरह भी तो हो सकता है ना कि तुमने गलत किया है, आप ये भी कह सकते हो ना तुमने गलत किया है, और आप ये भी कह सकते हो कि शायद मैं ये चीज़ नहीं समझ पाया जो तुमने की है। यानी आप अगले को भी ब्लेम कर सकते हो, लेकिन आप अपने को भी तो ब्लेम कर सकते हो उस चीज़ को समझने के लिए। तो ये एक तरीका होता है हैंडल करने का। इलिसिट प्राइड इन अदर्स, रीजंस फॉर वर्किंग टुगेदर, शो योर प्राइड फॉर अदर पीपल। जो तुम्हारे साथ काम, जो जो काम हो रहा है, जो आपके साथ लोग बैठे हुए हैं, उनमें अपनी उनको शो करो कॉन्फिडेंस के यू आर इम्पॉर्टेंट बिकॉज ऑफ यू, दिस वर्क इज गोइंग ऑन। और ये हकीकत भी है, और ये हकीकत भी होती है, इफ यू आर वर्किंग विद अदर्स दे आर प्लेइंग देयर रोल्स, एंड टेल देम दैट दे आर प्लेइंग देयर रोल्स एंड यू आर प्लेइंग योर रोल, इट्स नॉट ऑल विच यू आर डूइंग। रिमेंबर दैट इमोशंस आर कंटेजियस, अ डोमिनेंट पर्सन इमोशंस नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो ऑलवेज इन्फ्लुएंसेस अदर्स। लीडर्स शुड बी केयरफुल टू शो ओनली दोज इमोशंस विच दे वॉन्ट टू सी इन अदर्स। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ हाई इमोशनल क्वेश्चन पर्सन, वॉट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स, क्या चीज़ें होती हैं एक हाईली इमोशनल क्वेश्चन पर्सन में? अ टाइम टू वेट एंड अ टाइम टू वॉच, अ टाइम टू बी अग्रेसिव एंड अ टाइम टू बी पैसिव। वॉट इज द राइट टाइम टू वेट एंड वॉट इज द राइट टाइम टू वॉच? एग्रेशन और पैसिव होना, अ टाइम टू बी टूगेदर एंड अ टाइम टू बी अलोन, अ टाइम टू फाइट एंड अ टाइम टू लव, अ टाइम टू वर्क एंड अ टाइम टू प्ले, अ टाइम टू क्राई एंड अ टाइम टू लाफ। वॉट इज द बेस्ट टाइम टू क्राई? इट्स नॉट द टाइम राइट नाउ कि अभी आप रोना शुरू हो जाए, एंड ये हंसने का टाइम नहीं है, बेहतर है कि इस वक्त ना हंसा जाए, और ये हंसने का टाइम इधर हंस देना चाहिए। अब आपको जोक सुनाए और चल आप चुप करके बैठे रहें, कितना बुरा लगे, वो टाइम होता है हंसने का। तो अ टाइम टू कन्फ्रंट एंड अ टाइम टू विदड्रॉ, अ टाइम टू स्पीक एंड अ टाइम टू बी साइलेंट, अ टाइम टू बी पेशेंट एंड अ टाइम टू डिसाइड। These are all characteristics of a high EQ person. Characteristics of a low EQ person, जिसका कि low emotional quotient होता है। और कोशिश करें, मेरा ख्याल से आप में से किसी में ये नहीं है और नहीं होना चाहिए। If only I had a different job, हम जो excuses नहीं तलाश करते, अगर मेरे पास different job होती तो मैं ये कर देता, मैं वो कर देती। If only I had finished the graduation, अगर मैंने ये complete कर ली होती अपनी studies तो मेरे साथ ये हो जाता। If only I had been handsome, beautiful, तो मेरे साथ ये हो जाता, मैं यूं कर लेता। If only my spouse has stopped drinking, If only I had been born rich and famous, अगर मैं इस तरह से born होता, famous और rich born होता, तो मैं आज क्या होता? If only I had good contacts, If only I had better friends, If only I had married someone else. ये सब कुछ अपनी चीज़ों पे पछताना, हर वक्त इस बारे में सोचना कि अगर ये हो जाता तो मैं ये ज़्यादा अच्छे तरीके से कर लेता। जो हो गया, जो present है, that make sense out of that, perceive it, understand it and act according to it. मेक योर सेल्फ अडेप्टेबल टू दैट सिचुएशन। और एक बहुत छोटा सा वर्ड यूज़ होता है, अपनी सूरत हाल पे कॉन्टेंट रहें, अपने अपनी चीज़ों पे शुक्र शुक्र की कैफियत में रहें, जो कि हमारे रिलीजन भी हमें उसी तरह सिखा रहा है कि शुक्राने की कैफियत में रहने वाले लोगों का ई क्यू ज़्यादा होता है। और रिलीजन ने हमें क्या कहा है, हर चीज़ पर अल्लाह की रजा में राजी हो रहे, तो इमोशनल क्वेश्चन से इसका बहुत गहरा ताल्लुक है। अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों पे अगर आप राजी हैं, खुश हैं, वो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि जिसने आपको ये चीज़ें दी, उससे बेहतर गाइडर, उससे बेहतर क्रिएटर और उससे ज़्यादा बड़ा प्लानर कोई है नहीं। तो जब उसने आपको ये सब कुछ दिया है, तो इट मीन्स दैट हैज़ सेंस, दैट हैज़ मीनिंग, और उसमें अगर आप अपना मीनिंग तलाश कर लेंगे, तो फिर आप ये नहीं कहेंगे कि अगर मेरे साथ ये होता तो मैं ये करता, क्योंकि ये आपके साथ जो हुआ है वो बेस्ट हुआ है, जो कि क्रिएटर ने आपके लिए प्लान किया था। तो इमोशनल इंटेलिजेंस का ताल्लुक कॉन्टेंट रहने से भी है कि वट यू गेट नाउ मेक best out of it, now perceive it best and do your best. So these are the characteristics of two kind of people, ek low EQ wale log aur ek high EQ wale log.
अब हम इसको कैसे मेजर कर, जाहिर बात है जब हमें सारी ट्रेट्स पता चल गई कि ये ट्रेट्स मौजूद होती हैं हाई ईक्यू में, तो ऑफ कोर्स फिर हम उन्हीं लेवल्स को लेके इसकी मेजरमेंट करते हैं। किस तरह करते हैं? देयर आर टू टाइप्स ऑफ जनरली वैलिड। अब वैलिडिटी का मतलब समझ आ गया था ना लास्ट लेक्चर में, वैलिड होना बहुत जरूरी है। वो चीज जो मेजर करने निकले वही चीज मेजर करे वो टेस्ट, तो वैलिड टेस्ट होना बहुत जरूरी है। स्पेसिफिक एबिलिटी, इट दिस टेस्ट मेजर्स अ की स्पेसिफिक एबिलिटी रिलेटेड टू इमोशनल intelligence such as the capacity to accurately identify emotion in faces. General integrative test measures across a number of specific emotional intelligence skills to provide an overall picture of an individual's emotional intelligence. Emotional intelligence describe an ability or capacity to perceive, assess and manage the emotions of oneself and of others. EQ or emotional quotient is how one measures emotional intelligence. इमोशनल इंटेलिजेंस के डिफरेंट स्केल्स मौजूद हैं, बारॉन सीक्यू स्केल, मल्टी फैक्टर इमोशनल इंटेलिजेंस स्केल और इमोशनल कॉम्पिटेंस इन्वेंट्री। ये डिफरेंट इन्वेंट्रीज हैं, स्केल्स हैं जिसके ऊपर के मेजरमेंट होती है, इस टेस्ट को यूज किया जाता है। बारॉन सीक्यू स्केल्स इज अ सेल्फ रिपोर्ट टेस्ट डिजाइन टू मेजर द कॉम्पिटेंसीज इंक्लूडिंग आपकी अवेयरनेस, स्ट्रेस टॉलरेंस, प्रॉब्लम सॉल्विंग एंड हैप्पीनेस के लेवल को मेजर किया जाता है। अकॉर्डिंग टू बारॉन, इमोशनल इंटेलिजेंस इज एन एरे ऑफ नॉन कॉग्निटिव एबिलिटीज, कॉम्पिटेंसीज एंड स्किल्स दैट इन्फ्लुएंस वन एबिलिटी टू सक्सीड इन कोपिंग विद एनवायरमेंटल डिमांड्स एंड प्रेशर्स। इसके डिफरेंट अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं, जस्ट गो सी द वेबसाइट बारॉन ईक्यू स्केल की सर्च लगाएं, गूगल पे आप सर्च कर लें, आपको इसके स्केल्स सामने आ जाएंगे और सेल्फ इन्वेंट्री है इसमें, आप इसको करके देखें, मे बी आप अपना इमोशनल इंटेलिजेंस फाइंड आउट कर सकें। उसमें आपको ओपन जो है वो डाउनलोड आप कर सकें और आप उसको देख सकें कि वो आपका इमोशनल इंटेलिजेंस क्या है, क्वेश्चन क्या है अकॉर्डिंग टू दोज टेस्ट। मल्टी फैक्टर इमोशनल इंटेलिजेंस टेस्ट एंड एबिलिटी बेस्ड टेस्ट इन विच टेस्ट टेकर्स परफॉर्म टास्क डिजाइन टू असेस देयर एबिलिटी टू परसीव, आइडेंटिफाई, अंडरस्टैंड एंड यूटिलाइज द इमोशंस। इमोशनल कॉम्पिटेंस इन्वेंट्री है, इट इन्वॉल्व हैविंग पीपल हु नो द इंडिविजुअल ऑफर रेटिंग्स ऑफ दैट पर्सन्स एबिलिटीज ऑन अ नंबर ऑफ डिफरेंट इमोशनल कॉम्पिटेंसीज। डिफरेंट कॉम्पिटेंसीज हैं, डिफरेंट लेवल ऑफ कॉम्पिटेंसीज हैं जिसमें कि उसको मेजरमेंट की जा रही है, उसको इमोशनल कॉम्पिटेंस इन्वेंट्री कहा जाता है। वॉट इज द डिफरेंस बिटवीन इमोशनल क्वेश्चन एंड आई क्यू, और बार बार हमने ये डिस्कस किया, इसको जरा इस चार्ट के ऊपर एक दफा आप देख लें। आई क्यू क्या करता है? इट हेल्प्स यू गेट इन द डोर, हेल्प्स यू सक्सीड अ जॉब। अंदर जाने में तो आप कामयाब हो गए, जॉब लेने में आप, अगर आपका ईक्यू अच्छा होगा तभी कामयाब होंगे। अंदर जाने में कैसे कामयाब हुए? ऐसे कामयाब हुए कि नंबर बड़े अच्छे लिए हुए थे इसलिए आप अंदर चले गए, आपको इंटरव्यू में कॉल कर लिया गया क्योंकि आपके नंबर बड़े अच्छे थे, और नंबर तो आपके अच्छे आ सकते थे, बट डज इट मीन कि आपका इमोशनल क्वेश्चन भी अच्छा हो? नहीं, इट डजेंट मीन। तो आई क्यू अच्छा था, मार्क्स अच्छे ले लिए, ग्रेड अच्छे आ गए, आई क्यू टेस्ट अच्छा हो गया आपका, मैथमेटिकल एबिलिटी टेस्ट हो गया, एनालाइज कर लिया, लॉजिकल थिंकिंग हो गई, लेकिन क्या ई क्यू भी उस पर आपका अच्छा हुआ कि नहीं? बट इट डजंट रिलेट विद ईच अदर। तो आई क्यू और ई क्यू में ये थोड़ा सा फर्क है। मेजर्स ऑफ एबिलिटी टू लर्न और अंडरस्टैंड। अब आई क्यू जो है, जो इंटेलिजेंट क्वेश्चन है, वो ये मेजर कर रहा है कि आपकी एबिलिटी लर्न करने की और समझने की क्या है। मगर ई क्यू का कर रहा है मेजर द एबिलिटी टू यूज योर इमोशन एंड लॉजिकल स्किल्स को आप यूज कैसे कर रहे हो। तो उसकी डेफिनेटली प्रैक्टिकल और थ्योरी में फर्क होता है। अंडरस्टैंड करने की कैपेबिलिटी होना अलग बात है और उसको यूज करने की कैपेबिलिटी होना अलग बात है। ट्राइंग टू कन्विंस समवन बाय फैक्ट्स, ठीक है, ट्राइंग टू कन्विंस समवन बाय रीजनिंग। तो रीजनिंग में क्या होता है, हम सेंस देते हैं, मीनिंग देते हैं किसी चीज को, रीजनिंग कर रहे होते हैं, बल्कि दूसरे उसमें हम फैक्ट्स के जरिए, अवेलेबल फैक्ट्स के जरिए, विदाउट क्रिएटिंग एनी क्वेश्चंस हम उसको एक्सप्लेन कर रहे होते हैं किसी शख्स के आई क्यू को। बींग एट द मर्सी ऑफ इमोशन बिकॉज यू डोंट अंडरस्टैंड देम, अंडरस्टैंडिंग एंड मैनेजिंग द इमोशन एंड यूजिंग देम फॉर गुड रीजन, ये जनाब ई क्यू होता है। बुक स्मार्ट होते हैं ये लोग, जो आई क्यू वाले हैं, बड़े अच्छी किताबें रटी हुई होंगी, थेरी भी अच्छी होती है। आई क्यू रटी मतलब नहीं, आप कह सकते हो कि दे आर गुड इन परसीविंग एंड अंडरस्टैंडिंग बुक्स, दे आर बुक स्मार्ट पीपल, बट दे आर इन अदर वर्ड्स द ई क्यू पीपल आर हार्ट स्मार्ट पीपल। वो इसको आप हार्ट स्मार्ट कह लो कि वो
जो है इमोशंस को कंट्रोल में रखते हैं और दे नो हाउ टू मेक देयर हार्ट वर्क स्मार्टली और फीलिंग्स के साथ किस तरह से वो रिलेट कर रहे हैं, इमोशंस को किस तरह से वो डिस्प्ले कर रहे हैं, एक्सप्रेशन को किस तरह से वो शो कर रहे हैं. दे आर रियली हार्ट स्मार्ट पीपल. सो गेट्स यू थ्रू स्कूल. आई क्यू गेट्स यू थ्रू स्कूल. ई क्यू गेट्स यू थ्रू लाइफ. सो दिस इज जो है ना निशानी है कि जी ई क्यू हाई है तो सक्सेसफुल लाइफ हो सकती है और होती है. जबकि आई क्यू अगर आपका हाई है तो आप स्कूल कॉलेज वर्क पे जो टेस्ट वगैरह है वो बड़े अच्छे कर लेंगे और बड़ा अच्छा अंडरस्टैंड कर लेंगे. तो ये डिफरेंस है. तो इसलिए ई क्यू का ज़्यादा होना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है बनस्बत इसके कि आई क्यू का ज़्यादा हो, आपका ज़्यादा हो. द प्रोफेशनल सक्सेस गेट्स यू हायर्ड, गेट्स यू फायर्ड, प्रमोटेड. सो यू कैन सी द आई क्यू और ई क्यू का एक छोटा सा ये आप फिगर देख रहे हैं. द पर्सनैलिटी, पर्सनैलिटी में क्या डिफरेंस है? एक हेड से सोच रहा है और एक हार्ट को यूज़ कर रहा है, और ई क्यू जो हार्ट को यूज़ कर रहा है दैट इज़ मच बेटर बिकॉज इट इज़ गिविंग यू द एबिलिटी टू सक्सीड इन योर लाइफ. और जो है आई क्यू जो है वो उसको हेड से वो कर रहा है. एक छोटा सा ये सिंबल है, ये थोड़ी सी वो है. लेट्स जस्ट समराइज द लेक्चर एंड द इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स ऑफ टुडेज लेक्चर इज के इमोशनल इंटेलिजेंस क्या है हमने समझा, आईक्यू और इमोशनल इंटेलिजेंस का हमने डिफरेंस थोड़ा सा समझा, थेरीज क्या है इमोशनल इंटेलिजेंस के पीछे, कौन सी स्किल्स हैं जो इम्पॉर्टेंट है जो इमोशनल इंटेलिजेंस को डिफाइन करती हैं, वो कौन सी चीज़ें हैं जो आपके अंदर मौजूद हैं तो आप हाईली इमोशनल इंटेलिजेंट हैं, और वो कौन सी चीज़ें हैं जो कम हैं तो आप लेस इमोशनली इंटेलिजेंट. आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट ऑफ इंटेलिजेंस एंड इमोशनल इंटेलिजेंस इन दीज टू लेक्चर्स. थैंक यू वेरी मच. अल्लाह हाफिज़.